सुपर इलेक्ट्रिक चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हमारे पास यह एक मिक्सर ग्राइंडर है और जब इस मिक्सर ग्राइंडर को चलाया जा रहा है तो ये बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। चलिए सबसे पहले हम सीरीज़ में चला लेते हैं। तो सीरीज़ में ये बिल्कुल भी नहीं घूम रहा है। चलिए अब इसे हम डायरेक्ट चला कर देख लेते हैं। देखिए जब इसे डायरेक्ट चलाया जा रहा है तो यह बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है और खरखर की आवाज़ भी कर रहा है और प्लस इसमें स्पार्किंग भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो किस तरह से इस मिक्सर ग्राइंडर को कंप्लीट रिपेयर किया जाएगा हम समझ लेते हैं। चलिए सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, मिक्सर ग्राइंडर को ओपन कर लेते हैं। देखिए नीचे की तरफ से जितने भी आपको स्क्रू दिए गए हैं सभी आपको खोल लेना है। अब दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिए। इस वीडियो में हम कंप्लीट मिक्सर ग्राइंडर रिपेयरिंग समझने वाले हैं। ये थर्मल स्विच होता है। थर्मल स्विच के कनेक्शन हम पहले खोल लेते हैं। यदि आप मिक्सर ग्राइंडर का कनेक्शन सीखना चाहते हैं तो कनेक्शन के ऊपर हमने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए सबसे पहले हम सभी कनेक्शन को यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। यदि आप बिगिनर्स हैं तो कनेक्शन को जिस तरह से रिमूव किया उसे आप नोट डाउन पहले कर लीजिए ताकि कनेक्शन करने में आपको आसानी रहे। चलिए अब यहाँ से जो स्क्रू दिए गए हैं इस बैक पैनल के स्क्रू को हमें खोल लेना है। चलिए यहाँ से देखिए हमारी मोटर को अभी हम अलग कर लेते हैं और मोटर में देखते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है। चलिए आगे से भी जो इसकी घिर्री होती है इसे हम अभी निकाल लेते हैं। चलिए निकल चुका है। अब हम इसकी मोटर को चेक कर लेते हैं मोटर में क्या प्रॉब्लम आ रही है। देखिए मोटर यूँ तो फ्री बिल्कुल नज़र आ रही है बट इसका भी आर्मेचर अभी हम चेक कर लेते हैं। आर्मेचर की क्या कंडीशन है और इसके जो बुश है बुश की क्या कंडीशन है। सबसे पहले हमने क्या काम किया, यहाँ से कार्बन ब्रश दोनों निकाल लेना है। कनेक्शन को आप नोट डाउन करते चलिए किस तरह से आप कनेक्शन को रिमूव कर रहे हैं ताकि कनेक्शन करने में आपको आसानी रहे। चलिए यहाँ पर जो दो बोल्ट होते हैं दोनों बोल्ट को अभी हमें खोल लेना है क्योंकि अभी हम इसका आर्मेचर और बुश चेक करने वाले हैं। नॉर्मली इस तरह की यदि प्रॉब्लम आती है, मिक्सर आपका बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है तो या तो उसके बुश जाते हैं या फिर आर्मेचर जाता है। चलिए अभी हम चेक कर लेते हैं मिक्सर ग्राइंडर में क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहले हम इसका आर्मेचर देखें तो आर्मेचर आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरी तरह से कट चुका है, यहाँ फॉल्ट भी हो चुका है। देखिए आर्मेचर पूरी तरह से यहाँ पर कट चुका है। और इसके बुश की बात की जाए तो बुश भी इसके एकदम ख़त्म हो चुके हैं जिसके कारण मिक्सर ग्राइंडर बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। तो हम देखिए यहाँ पर आप इसे अच्छे से देख लीजिए, इसने एकदम फिक्स होना चाहिए बट बहुत ज़्यादा ये हिल रहा है। यहाँ पर अंदर की तरफ इसमें बुश होता है जो कि ख़त्म हो चुका है, कट चुका है। चलिए यहाँ पर अभी हमें क्या काम करना होगा, इस आर्मेचर में देखिए यहाँ पर जो इसका स्टेटर है वो पूरी तरह से कट चुका है तो इसे हमें रिपेयर करना होगा। यदि मार्केट में वैसे तो इसका न्यू आर्मेचर आपको मिल जाता है, न्यू आर्मेचर आप लाकर लगा दीजिए। तो हमारे इस मिक्सर ग्राइंडर का आर्मेचर भी कट चुका है और बुश भी कट चुके हैं। तो बुश को हमें चेंज करना होगा और आर्मेचर को रिपेयर करना होगा। यदि आर्मेचर रिपेयर होने जैसा है तो आप उसे रिपेयर कर लीजिए या तो फिर आपको वहाँ मार्केट से न्यू लाना होगा। देखिए बुश और आर्मेचर की प्रॉब्लम है जिस कारण हमारा मिक्सर ग्राइंडर बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, स्पार्किंग कर रहा था। देखिए एक बार फिर से हम बुश को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर इसने हिलना नहीं चाहिए बट इसके बुश कट गए हैं। बुश कटने के कारण ये बहुत ज़्यादा हिल रहा। तो बुश को किस तरह से चेंज किया जाएगा समझ लेते हैं। देखिए नीचे की तरफ हमने एक पिन को रखा है और ऊपर से जहाँ पर बुश है उसे हमें ठोक कर यहाँ से निकाल लेना है। आप ज़्यादा ज़ोर से ना ठोकें, हल्के से ही ये बुश निकल जाएगा। चलिए अभी हम इसे हल्के हल्के से ठोक कर बुश को निकाल लेते हैं। चलिए इसे अभी देखिए ये आसानी से ही बुश आपका निकल जाएगा। देखिए यहाँ पर एक रिंग होता है जिसे आपको सही लगाना होता है। और बुश की बात की जाए तो बुश पूरी तरह से कट चुका है तो बुश को हमें यहाँ पर चेंज करना होगा। तो बुश फिट करने से पहले आपको इसमें रुई के ममदे ज़रूर डाल देना है। इस तरह से रुई के ममदे डालने से ही आपके बुश में वहाँ पर ऑयल जाता है जिससे आपका बुश अच्छे चलता है, लंबे समय तक चलता है। तो सबसे पहले रुई के ममदे आप ज़रूर डाल दीजिए। देखिए ममदे डाल दिया है और इसमें हमने अच्छे से ऑयल डाल देना है। देखिए बुश के चारों तरफ से अच्छे से ऑयल डाल देना है ताकि बुश की लाइफ ज़्यादा रहे। अब इसके ऊपर इस रिंग को लगाया जाता है। देखिए इस तरह से रिंग को पहले हमें सीधा कर लेना है, इसका शेप एकदम प्रॉपर होना चाहिए। चलिए रिंग को अभी हम सही कर लेते हैं। यह रिंग जो होती है वहाँ पर लॉक हो जाती है जिससे हमारा बुश
फिक्स हो जाता है। चलिए रिंग को अभी हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है और इस रिंग को यहाँ पर लॉक किया जाता है, जिसके कारण बुश हमारा फिक्स्ड हो जाता है। चलिए अच्छे से अभी हमें इसे लॉक करना होगा, तो चलिए अभी हम इसे लॉक कर लेते हैं। और दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। आपने हमारे चैनल तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि हम हमारे चैनल पर इस तरह के रिपेयरिंग के वीडियो एंड वाइंडिंग के वीडियो कंटिन्यू डालते रहते हैं, जिससे आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस नहीं करेंगे। चलिए देखिए हमारा रिंग फिट हो चुका है, बुश हमारा चेंज हो चुका है। आप देख सकते हैं रिंग प्रॉपर फिट हो चुका है। चलिए अभी हमारा यहाँ पर बुश चेंज हो चुका है। जो साउंड की प्रॉब्लम आ रही थी वह तो इस बुश से सही हो जाएगा। अभी स्पार्किंग की जो प्रॉब्लम हो रही थी, स्पार्किंग की प्रॉब्लम का भी हमें सॉल्यूशन करना है। देखिए हमारा बुश यहाँ पर परफेक्टली चेंज हो चुका है। अभी देखिए मोटर की फ़िटिंग की इन्फॉर्मेशन भी हम ले लेते हैं, क्योंकि बहुत सी प्रॉब्लम होती है मोटर की फ़िटिंग किस तरह से की जाए। देखिए आर्मेचर को भी हमने रिपेयर किया है। देखिए यहाँ पे जो कटा पीटा था सबको हमने रिपेयर किया, इसमें बहुत टाइम लगा है। चलिए वैसे आप क्या काम कीजिए, इस तरह से आर्मेचर हो जाता तो न्यू आर्मेचर ही आपको मिल जाएगा, बट हमने इस आर्मेचर को रिपेयर किया है और रिपेयर करने के बाद इसे हमें फ़िट कर लेना है। देखिए मोटर की फ़िटिंग करने में कई गलतियां होती हैं, जिसे अभी हम समझ लेते हैं। देखिए अभी हम इसे फिट करते हैं और यहाँ पर आप ऑयल डाल दीजिए और इसमें एक वाशर ज़रूर लगाइए। वाशर लगाने से क्या होता है, जो आपकी बुश की लाइफ होती है वह ज़्यादा होती है, जिससे बुश आपका कटता नहीं यहाँ टच होने से। तो हम इसमें एक वाशर लगा देते हैं। देखिए अच्छे से वाशर लगाने के बाद ऑयल लगा दीजिए। अभी देखिए मोटर की फ़िटिंग में क्या क्या गलतियाँ होती है वो भी हम समझ लेते हैं, ताकि आपको मोटर फिटिंग करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आए। देखिए इस तरह से अभी हम इसे फिट करते हैं। तो फिट करने के बाद आप पीछे की तरफ जो कम्यूटेटर है, देखिए पीछे की तरफ जो कम्यूटेटर है उसे आप ज़रूर देख लीजिए। देखिए हमारी जो आर्मेचर है वह तो फ्री है, बट कम्यूटेटर पीछे की तरफ से देखिए, वहाँ पर इसने एकदम जो पीछे की रॉड दिख रही है वहाँ से टच होना चाहिए। या यहाँ पर देखिए कम्यूटेटर एकदम इसके सूत में होना चाहिए, इस लाइन के। देखिए इस रॉड की लाइन में होना चाहिए, ताकि कार्बन ब्रश एकदम सही चले। बट देखिए कम्यूटेटर थोड़ा सा आगे हो चुका है, जिसके लिए हमें इस कम्यूटेटर को पीछे करने के लिए कुछ वाशर देना होगे। देखिए यदि कम्यूटेटर सही नहीं रहेगा तो कार्बन ब्रश क्या होगा, देखिए इस तरह से आधे आधे चलेंगे और जिस तरह से हमारे कार्बन ब्रश जल्दी ही ख़त्म हो जाएंगे। तो इसे हमें हल्का सा पीछे करना है। तो इस कम्यूटेटर को पीछे करने के लिए आगे की तरफ हमें यहाँ पर वाशर देना होगा, ताकि कम्यूटेटर पीछे की तरफ हो जाए, जिससे हमारे कार्बन ब्रश की लाइफ भी ज़्यादा रहे और आर्मेचर की लाइफ भी ज़्यादा रहे। चलिए अब हम इसे एक बार फिट कर देख लेते हैं, यहाँ पर इस रोड से कम्यूटेटर एकदम सूद में आया है या नहीं। चलिए यहाँ पर अभी हम क्या काम करते हैं, इसे अच्छे से पहले फिक्स कर लेते हैं। इसके टॉप कवर को भी अभी हम लगा लेते हैं और पीछे की तरफ से कम्यूटेटर को चेक कर लेते हैं। देखिए यह एकदम सूद में आ चुका है। अब कार्बन ब्रश कम्यूटेटर पर एकदम सही से चलेंगे। अब यहाँ पर 2 बोल्ट हमें टाइट करना होता है मोटर की फ़िटिंग करने के लिए, तो दोनों ही बोल्ट को हमें इस तरह से टाइट कर देना है। ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन थी जो कि आपको मोटर की फ़िटिंग करने के लिए पता होना चाहिए, इसलिए हमने आपको बताया है। देखिए इस तरह से दोनों ही बोल्ट को हमें टाइट कर देना है और यहाँ पर इसे हल्के हल्के से आप पहले चेक कर लीजिए। अंदर का जो आर्मेचर है उसने एकदम फ्री घूमना चाहिए, ज़रा भी कहीं पर टच नहीं होना चाहिए, जाम नहीं होना चाहिए। देखिए आर्मेचर को आप चेक कर लीजिए, इसने एकदम फ्री रहना चाहिए। चलिए आर्मेचर एकदम फ्री है। अभी क्या होता है, यदि किसी तरह की प्ले रह जाती है तो प्ले सही करने के लिए यहाँ पर इस मैकेनिज्म को दिया गया है। इसके अंदर एक यहाँ पर छर्रा होता है और यहाँ पर एक बोल्ट होता है, चक नट होता है, जिसके ज़रिए यदि वहाँ पर प्ले आ रही है तो प्ले को आप सही कर सकते हैं। देखिए प्ले को किस तरह से सही किया जाएगा वह भी हम समझ लेते हैं। देखिए चक नट को अभी हमने लगा दिया है। अब देखिए इसे आप अच्छे से टाइट कर दीजिए और आगे की तरफ से देखिए यहाँ पर अभी हमारा आर्मेचर एकदम फ्री घूम रहा है। यहाँ पर देखिए हल्का सा, यहाँ पर देखिए आपको प्ले नज़र आ रही है, तो प्ले सही करने के लिए हल्का सा आप इस बोल्ट को ओपन कीजिए और हल्का सा एकदम चक नट को टाइट कीजिए। अब बोल्ट को एकदम फिक्स्ड कर दीजिए, तो जो प्ले होगी वो यहाँ से सही हो जाएगी। नॉर्मली ये जो चक नट दिया जाता है वो प्ले को सही करने के लिए ही दिया जाता है। देखिए हमने प्ले को एकदम सही कर लिया, प्ले इसमें नहीं होना चाहिए। अब कार्बन ब्रश को हम फिट कर लेते हैं।
देखिए कार्बन ब्रश इस तरह से लॉक हो जाएगा। यदि आप बिगिनर्स हैं तो वीडियो को केयरफुली वॉच कीजिए। इस वीडियो को हमने बिगिनर्स के लिए बनाया है। और यहाँ पर इस कार्बन ब्रश होल्डर में लॉक कर देना है। दूसरे कार्बन ब्रश को भी हमें लगा देना है। आप कार्बन ब्रश चेक कर लीजिए, यदि कार्बन ब्रश कट चुके हैं तो कार्बन ब्रश को भी आप साथ ही चेंज कर दीजिए। बट हमारे कार्बन ब्रश एकदम ओके थे, इसलिए हम कार्बन ब्रश को चेंज नहीं कर रहे हैं। यदि आप मिक्सर ग्राइंडर का कनेक्शन सीखना चाहते हो तो डिटेल वीडियो हमने बनाया है। सबसे पहले देखिए रेड वायर लो स्पीड का होता है, तो कॉमन और लो स्पीड पर अभी हम चेक कर लेते हैं। देखिए हमारी जो मोटर है वो लो स्पीड पर रन कर रही है, एकदम परफेक्टली रन कर रही है, ना साउंड कर रही है ना ही ज़्यादा स्पार्किंग हो रहा है। जो येलो वायर है ये मीडियम स्पीड का वायर है। मीडियम स्पीड पर भी अभी हम मोटर को घुमा कर देख लेते हैं। देखिए एकदम सही से रन कर रही है। अभी जो इसका ब्लैक वायर है, ब्लैक वायर इसका क्या होता है, हाई स्पीड का तार है। तो हाई स्पीड के तार पर भी अभी हमने लगा कर देख लिया है। हमारी मोटर एकदम परफेक्टली रन कर रही है, किसी भी तरह का कोई साउंड नहीं कर रही है, स्पार्किंग नहीं कर रही है। जो साउंड की प्रॉब्लम हो रही थी वो बुश के कारण हो रही थी, और जो स्पार्किंग की प्रॉब्लम हो रही थी वो हमारे आर्मेचर के कारण हो रही थी। तो आर्मेचर को हमने रिपेयर किया और बुश को चेंज किया है। और कुछ हमने इस वीडियो में मोटर फिटिंग के बारे में सीखा ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिल सके। चलिए अभी हम इस मिक्सर ग्राइंडर को फिट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर अंदर की तरफ एक वाशर दिया है, यहाँ पर यह मोटर लग जाएगी। और यहाँ पर इस रबर को आप ज़रूर लगाइए, दोनों तरफ यह रबर लॉक लगता है। चलिए दोनों तरफ अभी हम रबर लॉक लगा लेते हैं। देखिए इस तरफ भी रबर लॉक लग चुका है। अब मिक्सर ग्राइंडर का जो बैक पैनल है, इस बैक पैनल को अभी हम फिट कर लेते हैं। इसमें नॉर्मली आपको बोल्ट लगाना होते हैं। देखिए बोल्ट हमने लगा दिया है। इसके जिस तरह से आपने ओपन किया था उसी तरह से फिटिंग कर देना है। और कनेक्शन आपने जिस तरह से ओपन किए थे पहले आप नोट डाउन कर लीजिए, यदि बिगिनर्स हैं फिर उसी के हिसाब से आप कनेक्शन कर दीजिए जिस तरह से आपने कनेक्शन को रिमूव किया। यदि हम इसी वीडियो में कनेक्शन को समझते हैं तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। कनेक्शन के ऊपर हमने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए अभी हम एक बार और मोटर को रन कर देख लेते हैं, हमारी मोटर एकदम परफेक्टली रन कर रही है या नहीं। देखिए यहाँ पर अभी हमने सभी बोल्ट को टाइट कर देना है और मिक्सर की फिटिंग कर लेना है अच्छे से एकदम। कनेक्शन आपने जिस तरह से ओपन किया है उसी तरह से आपको कनेक्शन करना है, इसका आप ध्यान रखिए। आप देखिए यहाँ पर जो इसका रोटरी स्विच है जिसके ज़रिए हमारी मोटर 3 स्पीड में रन करती है, तो रोटरी स्विच को हमने निकाल लिया है। यहाँ पर इसके लग्स पूरी तरह से जाम हो चुके थे इसलिए हमें वायर को काटना पड़ा। नॉर्मली ये लग्स आसानी से निकल जाते हैं तो हम अच्छे से इस पर टेपिंग लग कर देते हैं। जॉइंट के ऊपर आपको सेफ्टी का बिल्कुल ध्यान रखना है। चलिए अब इस रोटरी स्विच को अभी हम फिट कर लेते हैं और एक बार मोटर को रन कर देख लेते हैं हमारी मोटर किस तरह से रन कर रही है। चलिए रोटरी स्विच फिट हो चुका है। अभी मोटर को हम यहाँ पर भी रन कर देख लेते हैं, लो स्पीड, मीडियम स्पीड और हाई स्पीड में। तो इस तरह से आप मिक्सर ग्राइंडर की कंप्लीट रिपेयरिंग कर सकते हैं।